नमस्कार मित्रों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब आप एसर 180 480 टैबलेट को पावर ऑफ ऑन बटन से बंद और चालू करते हैं, ऑन ऑफ करते हैं, तो यहाँ पर एक आवाज़ आती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे मैं इस टैबलेट को ऑफ करूँगा तो यहाँ पर एक आवाज़ आएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से आवाज़ आई है। अब मैं इसे जब चालू करूँगा, ऑन करूँगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से आवाज़ आएगी। अगर आप इस आवाज़ को बंद करना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इस आवाज़ को कैसे बंद करेंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी टैबलेट में सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे आप सेटिंग को ओपन करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा। अब आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा। अब आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन लॉकिंग साउंड। अगर आपकी टैबलेट में ये ऑन है तो इसको आपको ऑफ़ कर देना है। जैसे आप इसे ऑफ़ कर देंगे तो आपकी टैबलेट से आवाज़ आना बंद हो जाएगी। अब आप यहाँ पर जैसे ही अपनी टैबलेट को ऑन ऑफ़ करेंगे तो आवाज़ नहीं आएगी। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देख सकते हैं कि मैं जैसे ही इसे ऑफ़ करूँगा तो यहाँ पर कोई भी आवाज़ नहीं आई है। अब मैं इसे जैसे ही ओपन करूँगा तो भी यहाँ पर किसी भी प्रकार की आवाज़ नहीं आएगी। दोस्तों, इसी तरह आप इस आवाज़ को बंद कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।